In other breaking inputs here, this is with respect to developments that are coming in from Patna in the state of Bihar with the ongoing state assembly session there. Dramatic protest that has broken out outside the assembly, out on the streets in Patna. The opposition MLAs have been protesting against the Bihar Special Arms Police Ordinance 2021 bill. A clash against this that has broken out between the police and the MLAs here. We have with us Aditya, correspondent, getting us further inputs here on this. Aditya, of course, very strong voices that we are seeing against this bill, which empowers the police with far more powers, even the right to arrest without warrant. But this has now led to ugly clashes out on the streets in Patna. Yes, I mean, there was a violent clash within and outside the state legislature in Patna today. It all started from a scheduled protest march that the opposition was to hold on Tuesday, that is today, in Patna. And out of many different issues, including joblessness, involvement of minister into illicit trades and all, this was one important issue that the opposition has raised today. Now, what happened is that in the protest march, the police had to use force. They had to lathi charge and use water cannons on the protesters, after which the legislators came back to the state assembly and the session started. But what the opposition was not willing to relent. And that led to frequent suspension and or adjournment of today's session. Now, what happened actually is that just as the session restarted at 4:30 after being adjourned for an hour and a half, the opposition legislators didn't allow the speaker to enter the well. It all started then. Now then, the DM and SSP concerned of Patna district have Aditya, to interfere. Stay on with us here. We're getting in more voices. This is especially coming in from the RJD, which is the largest party in the assembly there and has been protesting against this. We have Mrityunjay Tiwari of the RJD with us over the phone line. Tiwari ji, aapka dhanyavaad hamare saath baat karne ka. Is this largely a political protest, or do you think people are also raising their voice against this? Because this has now led to an ugly clash with the police. इस तरह से विधानसभा में आज घटना घटी है और माननीय विधायकों के साथ जो जनता को रिप्रेजेंटेटिव हैं, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं माननीय विधायक, उनका धर्म है, जिम्मेवारी है कि वो सत्ताधारी दल के द्वारा जो जन विरोधी कोई कानून बन रहा है उसका विरोध करें। जनता की आवाज को आप लाठी और गोली से दबाना चाहेंगे, विपक्ष की आवाज को। ये लोकतंत्र का ये सरकार गला घोट रही है, तानाशाही हिटलर शाही रवैया सरकार का नहीं चलने वाला है। आज लाठ से जूते से जिस तरह से मारा है विधायकों को, ये शर्मनाक घटना है। सरकार को अविलंब माननीय मुख्यमंत्री जी को इस पर सफाई देनी चाहिए, और एक मिनट भी सत्ता में बने रहने का अधिकार नहीं है। आज का घटना वो दिन याद दिला दिया जब अंग्रेजों के जमाने तिवारी जी में। आप हमारे साथ बने रहिए प्लीज। ओम प्रकाश सेतु जेडीयू के साथ भी हमारे साथ हैं। सेतु जी, ये सरकार के खिलाफ आवाज उठाई जा रही है कि आप अपने ही कॉलीग्स को विधानसभा में बोलने का अवसर नहीं दे रहे हैं, प्रोटेस्ट करने का भी अवसर नहीं दे रहे हैं, इंस्टेड उन पे लाठीचार्ज किया जा रहा है। देखिए, कोई भी विधेयक जब आता है तो मेजोरिटी से पास होता है, और बिहार की सदन में आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में जो एनडीए की सरकार है उसके पास पूर्ण बहुमत है, और ये लोग विधेयक का विरोध कर रहे हैं। लोकतंत्र में विरोध करना कहीं से भी जायज है, लेकिन जिस तरह का रवैया आरजेडी के लोग कर रहे हैं यह कहीं से शोभनीय नहीं है। यह पुनः बिहार को जंगल राज की ओर ले जाना चाह रहे हैं। आज जिस तरह से प्रशासन पर हमला हुआ है, मीडिया के लोगों पर हमला हुआ है, यह कहीं से ही बहुत ही शर्मनाक घटना घटा है। आज लोकतंत्र में पहली बार ऐसा हुआ है जब इन लोगों का जो पहले से जो 2005 से पहले यानी 90 के दौर का जो था कि पटना में पुलिस प्रशासन पर अत्याचार करते थे, आम लोगों पर अत्याचार करते थे, आप देखिए कि आज पूरी तरह से पटना की सड़कों पर आम लोगों के साथ जिस तरह से आरजेडी के लोगों का जो बर्ताव रहा है बहुत ही निंदनीय रहा है। आज देखिएगा कि बिहार विधानसभा के अंदर में माननीय विधानसभा के अध्यक्ष के चेंबर के बाहर में धरना प्रदर्शन करना
ठीक है कि आपने आप धरना प्रदर्शन करिए, लेकिन कहीं से भी किसी के साथ बदसुलूकी करना यह जायज नहीं है। और प्रशासन ने आप ये लोग जिस तरह का रवैया किए उससे प्रशासन ने वो प्रशासन का पूरा अख्तियार है। मगर सेतु जी ये बोल रहे हैं कि विधायक पे लाठी चार्ज हुआ है, उन पे लाठी चार्ज नहीं होना चाहिए था। और इस पुलिस बिल के खिलाफ जो आरजेडी बोल रही है इज गिविंग टू मेनी पावर्स, दिस वाज ऑफ कोर्स गोइंग टू बी इन द कोर्स ऑफ डिस्कशन इन द स्टेट असेंबली हियर और वेदर और नॉट द पुलिस शुड बी गिवन पावर्स टू अरेस्ट विदाउट अ वारंट। मगर वो अपने विधायकों पे लाठी चार्ज करने का जो आरोप लगा रहे हैं उसके लिए जेडीयू सरकार को जवाब देना पड़ेगा। मेजोरिटी से कोई भी बिल पास होता है और आप बिल का विरोध कर रहे हैं, आप विरोध करते रहिए सड़क पर, आप विरोध करिए, लेकिन हाउस के अंदर में आप विधानसभा के अध्यक्ष के साथ बदसुलूकी करिएगा, आप वहाँ पे जो मार्शल है उसके साथ विरोध करिएगा। तो मार्शल ने अपना जो काम किया वो कहीं से गलत नहीं है। प्रोटेक्शन लेने का प्रशासन के पास अपना फुल पावर है, प्रशासन पर अगर आप लाठी चार्ज करिएगा तो वो प्रोटेक्शन लेगा ही लेगा, और वही हुआ है। इसमें आरजेडी के लोग अपना सर पीटते रहे तो उसका कोई जवाब नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का जो निर्णय रहता है वो सबका साथ सबका विकास के साथ लेकर चलते हैं, न्याय के साथ विकास में विश्वास करते हैं, और ये लोग पुनः जंगल राज की ओर बिहार को ले जाना चाहते हैं। ये लोग काम में विश्वास नहीं करते हैं। इन लोग की पूरी तरह की जो धारणा है केवल और केवल जो विकास है उसमें कैसे अड़ंगा लगाएगा उसी को लेकर ये लोग काम करते हैं। धन्यवाद ओम प्रकाश जी, आपका धन्यवाद हमारे साथ बात करने का। वी गॉटन इन अ वॉइस फ्रॉम द आरजेडी हियर एज वेल। दिस इज नाउ लेड टू अ ह्यूज रकस बिटवीन द ऑपोजिशन एंड द स्टेट गवर्नमेंट। द कंटेंशियस बिल हियर दैट एम्स टू गिव मोर पावर्स टू द स्टेट पुलिस फोर्स। विद दैट वी स्लिपिंग इनटू अ वेरी टाइनी ब्रीदर। स्टे ऑन विद अस प्लीज, वी आर बैक इन जस्ट अ बिट।